चालू होगा। बस साल रोका नहीं हाँ। सब लोग की ट्रैक्टर पर इतनी देख जाओ, कोई दिक्कत नहीं छी। जाल लगी ढांका तब से आग दिखती लगी करके लाइट तो खतरनाक है। जंगल साफ करने वाली मशीन मल्चर, ये जंगल देख रही हो ना, इसको साफ करने वाली मशीन। हम आपको व्यू दिखाएंगे उसका, किस टाइप से साफ करके देखिए। चेक क्लीन हो गया। हेलो दोस्तों, मैं राधे श्याम सनोडिया आज आपको मल्चर रान साफ करने वाली मशीन का व्यू बतला रहा हूँ। देखिए, एंजॉय कीजिए। काम चालू हो गया है। श्री गणेशाय नमः। ये देखिए जंगल, ये क्लीन। धान है, धान है, धान धान। आप देख रहे हैं तो क्लीन हो गया है जंगल। ये था, ये हमने डेमो करे हैं। रान घास काटने वाली मशीन मल्चर, ये इतना खतरनाक था, इतना खतरनाक था। इसको क्लीन करे हैं मल्चर ने।
ये देखिए ये है मल्चा।